दोस्तों आज हम लेकर आए हैं टोरेक्स सिरप के बारे में, जो कि कफ सिरप है, जो कि टर्क्यू कंपनी से लिया गया है। यह अलविदा खांसी आपको दिख ही रहा होगा। दोस्तों बता दें कि इसके कंपोजिशन के बारे में तो डिफने हाइड्रेमाइन एसियल ट्रिपेन हाइड्रेट और अमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम साइट्रेट इन ए फ्लेवर्ड मेंथोलेटेड सिरप है। जो कि बता दें कि कफ सिरप यह फेमस है, अपने गुणों के कारण यह सिरप जाना जाता है। यह खांसी और जुखाम की बहुत बढ़िया सिरप है। टोरेक्स बदलते मौसम में सर्दी जुखाम होना और चेस्ट में बलगम जकड़न होना, गले में खराश दर्द होना और गले में खांसी अधिक होने पर पेट में दर्द होना, टोरेक्स सिरप बहुत बढ़िया औषध के रूप में इसका यूज किया जाता है। खांसी जुखाम के बलगम को बाहर निकालता है, खांसी के बैक्टीरिया को बाहर निकालता है। और टोरेक्स सिरप के बता दें कि एडल्ट लोगों को 2 चम्मच सुबह शाम गुनगुने पानी में, और बच्चों की बात करें तो 1 चम्मच हाफ टी आप इसे यूज कर सकते हैं। दोस्तों बता दें कि खांसी में तली चीज़ें, खट्टी चीज़ें को परहेज करें और चावल केले से बचना चाहिए। इसमें डाइफेनाहाइड्रामाइन 12.5 मिलीग्राम और ट्रिपिनहाइड्रेट 7.5 mg और अमोनियम क्लोराइड की बात करें तो 125 मिलीग्राम और सोडियम साइट्रेट की बात करें तो 55 mg होता है। वहीं यह बता दें कि ड्राई कफ, स्मोकर्स कफ और व्हूपिंग कफ